एक चिड़िया दूसरी चिड़िया को बचाने के लिए कितना प्रयास कर सकती है। ये जो शीशे लगे हुए हैं, ये रिफ्लेक्शन वाले शीशे हैं। अब इस चिड़िया को लग रहा है कि अंदर एक चिड़िया बंद है। अब उस चिड़िया को बचाने के लिए ये अपनी जी जान लगाए हुए है। बार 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 ये उसको निकालने के लिए लगी हुई है। और इसको भी दिखाई दे रहा है कि वो भी पूरा ऊपर तक मूव करती है, वो भी उड़ रही है इसके साथ साथ, और ये उसको निकालने में लगी हुई है। उड़ गई। थोड़ी देर के लिए उड़ गई। उड़कर उधर तारों पर जाकर बैठ गई। ये नीचे बैठी हुई है यहाँ सामने। अब ये दोनों थोड़ी देर कुछ डिस्कस करेंगी, ये चिड़िया। अभी बातचीत नहीं कर रही, ये फिर दोबारा से आ गई। अब वही वापस आ गई। इस तरह से इसने 3 बार इस तरह से किया। थकने के बाद ये फिर दोबारा से कहीं जाकर बैठ जाती थी। उसके बाद फिर दोबारा से आके यहाँ पर उस चिड़िया को बचाने में लग जाती थी। अमेजिंग फैक्ट। कितनी ज़्यादा बड़ी सोच होती है इनकी कि अपने दूसरे पंछी को बचाना है। ऐसी सोच हर किसी में नहीं मिलती। अब मुझे यह नहीं मालूम कि ये दोनों चिड़िया में से बारी बारी से वो आकर यहाँ पर उस चिड़िया को बचाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे के बाद आ रहे हैं। ऐसा यहाँ ऑब्जर्व किया गया है। बहुत बहुत ज़बरदस्त एफर्ट्स। और अपने आप में एक अमेज करने वाली सोच भी यहाँ पर पैदा हो रही है कि वो बार बार उसे बचाने के लिए आ रही है। बार बार बहुत देर तक यहाँ पर ये अब इसी तरह से एफर्ट्स करती रहेगी। इस वीडियो को मुझे 3 स्लॉट्स में रिकॉर्ड करना पड़ा। बीच बीच में चली जाती थी, उसके बाद फिर दोबारा वापस आ जाती थी। जबरदस्त एफर्ट करते हुए
बेचारी बार बार थक जाती थी, लेकिन उसके बाद फिर दोबारा से अपना काम करने लगती थी।